ये होगी भाई ऑफ रोडिंग के चक्कर में फंस गई गाड़ी हमारी अभी। लेकिन अपनी गाड़ी में है क्रॉल मोड टेस्ट करके दिखाते हैं आपको कैसे निकलेगी गाड़ी। राहुल भाई क्रॉल मोड स्टार्ट कर दो एक बार, अब देखना गाड़ी कैसे निकलेगी अपना आप। ये देखो स्टीयरिंग काटता रहे ना। हाँ ऐसे काट उधर, फिर उधर काट, बिल्कुल धीरे धीरे देखो भाई। हाँ निकल रही है, निकल गई। हाँ ऐसे काटता स्टीयरिंग काटता रहे, वहां मत देखे यार। ये देखो भाई, ये गई भाई, ये है क्रॉल मोड, निकल गई ना भाई गाड़ी। ये बात